हेलो। हेलो। हाँ जी। जी, प्रवीण से बात हो रही है मुझसे? हाँ हाँ, प्रवीण बोल रहा हूँ। जी सर, ये जियो का मतलब जियो से हमसे मतलब 6500 मतलब ले लिया अभी। कहाँ से बोल रहे हो आप? हम असम से बोल रहा हूँ सर, शिवसागर से। अच्छा, कब की बात है? ये सर मतलब अभी तो चल ही रहा है, मतलब वो लोग मतलब इतना तक हो गया सर, डॉक्यूमेंट सब एवरीथिंग भेज दिया मेरे पास। हाँ हाँ, सब तो वो फ्रॉड है, लोग अभी नकली है। मतलब जी, और एनओसी के लिए 6500 मांगा है सर। वो एनओसी के लिए तो पैसा तो दे दिया एनओसी। तो वो लोग बता रहे आज सर नहीं आए तो कल तक दे देगा बोल के। हाँ हाँ। तो मतलब और अलग मतलब फी से वो लोग पैसा मांग रहे, 10,000 चाहिए हमको गाड़ी यहाँ से जाने के लिए। नहीं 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 नहीं, एकदम वो दीजिए, फ्रॉड है तो फ्रॉड है वो लोग। फोर है ना सर? नहीं, हाँ। डॉक्यूमेंट्स तो आ गया सर मेरे पास, डॉक्यूमेंट्स तो अरे, एवरीथिंग है मेरे पास। वो डॉक्यूमेंट मैं बना के दे दूंगा, उससे क्या होगा? जी जी जी, वो तो है ना सर। सब नकली है। सब नकली है ना सर? और क्या है? तू कितना देगा बोला था आपको? मतलब वो लोग ये जो हम लोग का लोकेशन देख के वो लोग ये 10 इयर्स के लिए एग्रीमेंट करेगा बोला था, 10 लाख का। और रेंट देगा बोला था 12,000 और सिक्योरिटी 10,000। आप क्या मतलब करते हो? जी हम तो खेती करने वाला लड़का है सर। अभी 6,500 तो मेरा पूरा एक महीने का सैलरी है सर। वो तो गया आपका। आपको कब पता चला? सर अभी पता चला ना सर, मतलब डॉक्यूमेंट्स तो हम मतलब वो लोग अलग अलग नंबर से फोन करे हमको, इतना 14,300 वो समझ गया। मांग रहे। आपको कब पता चला कि वो लोग फ्रॉड किया है? आप अभी? अभी पता चला सर हमको। ऐसे मतलब बार बार हम पहले से मतलब रुपया नहीं देगा बोल के बोले वो लोग को। हम पैसा अगले एनओसी के लिए जो मांग रहे हैं उसी के लिए देगा। हम्म। वो लोग एनओसी मतलब एनओसी नहीं होने से हम मेरा कुछ डॉक्यूमेंट्स ये नहीं भेजेगा बोल के बोला था। अब अभी देखा क्या मेरा वीडियो? जी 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 जी, आपका वीडियो अभी देखे ना सर, चला गया नहीं, मेरा। मत दीजिएगा, और एकदम मत दीजिए। क्या नाम है आपका? जी जी, मेरा नाम दिलीप धूरी है सर, हम असम से लड़का है। हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, मत दीजिए, एकदम फ्रॉड हुआ है आपके साथ। अभी आप सोचिए ना, आपका गांव में वो जमीन 10 फुट बाई 10 फुट का 10 लाख रुपए क्यों देगा कोई? जी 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 जी। हाँ, नहीं देगा ना। नहीं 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 नहीं। वो तो 50,000 का भी जमीन नहीं है। जी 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 जी। तो आप फ्रॉड हुआ है, नकली है, सब झूठ है। जूते नहीं सर। एकदम 100% झूठ है वो सब, अभी तो कुछ नकली कुछ कागज है। कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं सर, मतलब कुछ मिलने के लिए। ऐसे तो मतलब प्रूफ तो है मेरे पास। क्या चीज का प्रूफ है? अब मतलब वो लोग का बैंक का अकाउंट नंबर भी है मेरे पास उससे जो हम क्या भेजा होगा? था। उससे क्या होगा? वैसे कुछ डिटेल्स नहीं निकलेगा सर। वो तो पुलिस करेगी ना, वो तो। जी जी जी। पुलिस में कंप्लेन कीजिए, लेकिन पैसे मत दीजिएगा देवरी जी, हाँ एक जी पैसा मत दीजिएगा। अभी पैसा देगा तो वो सब बर्बाद हो जाएगा, कुछ नहीं मिलेगा आपको। जी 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 जी, और पैसा तो नहीं देगा सर, हम इन्हें तो पता हो गया। हाँ, बिल्कुल मत दीजिए पैसा। 100 रुपए भी जी मत दीजिए, कुछ मत दीजिए। वो लोग बोलेगा जी नहीं देना ही पड़ेगा, इतना देना पड़ेगा, नहीं तो केस कर देगा। बोलना कर दो केस, जल्दी करो। जी जी, ठीक है ठीक है ठीक है हाँ, सर। डरिएगा मत। जी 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 जी। ठीक है। जी जी, थैंक यू सर। ओके। जी।